हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सभी? आई होप यू ऑल आर डूइंग गुड। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हमने लास्ट वीडियो में पढ़े थे साउंड्स, तो आज मैं आपको उसी के रिगार्डिंग एक एग्जांपल दूंगी, जैसे कि हाउ टू अप्लाई शॉर्ट साउंड ऑफ वोवल ए। जैसे कि अब देखेंगे हम कि जो ए है ये एक वोवल की कैटेगरी के अंडर आता है और हर वोवल के जो हैं साउंड्स अपने अपने अलग होते हैं। और इस वीडियो में आपको मैं थोड़ा सा पढ़ाऊंगी कि जो शॉर्ट साउंड है वोवल ए का, उसको हम कैसे अप्लाई करके जो है वर्ड्स में यूज़ करते हैं। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। स्टार्ट। ए एंड टी। ए सेज एट, एट। अब हम इनको जहाँ भी देखेंगे तो हम इनको रीड करेंगे एट, लाइक एट मैट, एट रैट, at cat, b at bat. Now a का combination with n के साथ a n an, an man, an van, k an can, b an ban. Similarly with g, ag, ag, b ag bag, r ag rag, l ag lag. Similarly, ad, ad, ad mad, l ad lad, ad sad.